हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप लोग। जैसा कि आप देख सकते हैं, ये हमारा पंजाबी का नर पट्ठा है। लाल आँख की कबूतर है और बहुत ही खूबसूरत है। ये आप देख सकते हैं, ये लाल आँख का कबूतर है, मोटी चोंच वाली, लाल पंजे वाली। ये हमारी पंजाबी कबूतर का पट्ठा है। जिन किसी भाइयों को भी इस कबूतर चाहिए, आप हमें कमेंट कर सकते हैं। शौक कर सकते हैं आप इसका।